जी हाँ, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मौसम समाचार। मौसम की ताज़ा अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस करें। और आप जिस जिले और राज्य से वीडियो देख रहे हैं हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। चलिए जान लेते हैं देश भर के मौसम का हाल। उत्तर प्रदेश समेत देश के पूर्वी क्षेत्र में इन दिनों मानसून एक बार फिर सक्रिय हो गया है, जिसके चलते कुछ राज्यों में जनता का गर्मी से निजात मिली है। कई इलाकों में हुई बारिश के कारण तापमान में भी हल्की गिरावट देखी गई है। फिलहाल मौसम विभाग की रिपोर्ट के अनुसार अगले 2 दिनों तक उत्तर प्रदेश के कई जिलों में बारिश के साथ ही गरज के साथ बिजली गिरने की संभावना जताई गई है। मौसम विभाग के लखनऊ के अनुसार उत्तर प्रदेश के पश्चिमी और पूर्वी इलाकों के ज़्यादातर हिस्सों में हल्की से लेकर भारी बारिश होने की आशंका है। मौसम विभाग की रिपोर्ट में कहा गया है कि बीते 48 घंटे से राज्य के ज़्यादातर इलाकों में रुक रुक कर हो रही बारिश, जिससे तापमान में गिरावट दर्ज की गई है और आम जनजीवन को उमस भरी गर्मी से काफ़ी राहत मिली है। इसके साथ ही मौसम विभाग ने अगले 48 घंटों तक प्रदेश के ज़्यादातर हिस्सों में बारिश होने की संभावना जताई है। मौसम वैज्ञानिकों के अनुमान है कि एक चक्रवाती परिसर मध्य प्रदेश होते हुए उत्तर प्रदेश में एंट्री करेगा, जिसके चलते राज्य में एक बार फिर से मानसून को सक्रिय होते देखा जा सकेगा।